नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पीआरजी एजुकेशन पर। मैं आपका दोस्त प्रशांत। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, कंटोनमेंट बोर्ड झांसी में अभी हाल ही में जो कनिष्ठ सहायक और सहायक अध्यापक का जो एग्ज़ाम हुआ है उसका विश्लेषण करेंगे और जो कनिष्ठ सहायक की अभी टाइपिंग होना बाकी है उसके बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों, जैसा हमने आपको पहले ही बता दिया था पहली वीडियो में कि सहायक अध्यापक और कनिष्ठ सहायक कैसा एग्ज़ाम रहने वाला है, मॉडरेट रहेगा, इजी रहेगा, हमने आपको पहले ही बता दिया था। तो दोस्तों, एग्ज़ाम अभी हो चुका है। जो पहले बात करते हैं कनिष्ठ सहायक की। दोस्तों, कनिष्ठ सहायक का जो एग्ज़ाम जैसे हमने आपको बताया था बिल्कुल उसी तरीके से एग्ज़ाम आया है। इतना इजी भी एग्ज़ाम नहीं था। जो स्टूडेंट एग्ज़ाम दे के आए हैं, कई लोगों ने मुझसे क्वेश्चन भी पूछा था, कमेंट किया था कि आपने एग्ज़ाम दिया है या नहीं। तो मैं आपको बता दूं, मैंने झांसी का एग्ज़ाम नहीं दिया है, लेकिन जो स्टूडेंट एग्ज़ाम दे के आए हैं उनसे जानकारी मिली है कि जो एग्ज़ाम का लेवल था वो मॉडरेट रहा है। देखिए दोस्तों, जैसा हमने आपको बताया था कि कंटोनमेंट बोर्ड लेवल पर ही एग्ज़ाम का सिलेक्शन होता है, वही लोग एग्ज़ाम बनाते हैं और वही लोग एग्ज़ाम को लेते हैं। तो ज़्यादा हार्ड एग्ज़ाम नहीं आता, लेकिन कुछ ये बात देखने को मिली है कि मैथ थोड़ा मॉडरेट आई है जूनियर असिस्टेंट में भी और आपके सहायक अध्यापक के एग्ज़ाम में भी। मैथ ने थोड़ा कैलकुलेशन में उलझाया है। बाकी रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग भी थोड़ा सा मॉडरेट रही है, लेकिन इतनी ज़्यादा लेंदी रीजनिंग नहीं रही है। जैसा हमने आपको बताया था, रीजनिंग में कुछ क्वेश्चन पजल के आए थे, रैंकिंग से भी पूछे गए थे क्वेश्चन, सिटिंग अरेंजमेंट से भी आए हैं। मैथ में जैसे आपको बताया था अर्थमेटिक और ज्योमेट्री, आपका प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, SICI हो गया, इन्हीं में से क्वेश्चन बने हैं। दोस्तों, जीके में जो हमने आपको बताया था, जीके में दोस्तों जैसा आपको बताया था करंट और हिस्ट्री पूछी गई है इसमें। तो दोस्तों, ज़्यादा कठिन पेपर नहीं है, हाँ थोड़ा सा मॉडरेट पेपर रहा है कनिष्ठ सहायक का। बात करते हैं सहायक अध्यापक की। सहायक अध्यापक का एग्ज़ाम भी इतना कठिन नहीं आया, थोड़ा सा मॉडरेट। वही इसमें मैथ की हम बात करते हैं, मैथ के क्वेश्चनों ने बहुत उलझाया है अभ्यर्थियों को, मैथ के क्वेश्चन। बाकी जो इसमें जो एजुकेशन से रिलेटिव जो क्वेश्चन आए हैं वो बहुत ही इजी क्वेश्चन रहे थे। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं, जैसे यहाँ लिखा हुआ है सहायक अध्यापक और कनिष्ठ सहायक। देखिए दोस्तों, सहायक अध्यापक का जो ग्रेड पे है वो 4200 ग्रेड पे की जॉब है। वेतन इसका जो बेसिक शुरू होता है 35,400 और जो कनिष्ठ सहायक है उसका ग्रेड पे 2000, सहायक अध्यापक से बहुत कम। और जो इसका वेतन शुरू होता है 21,700 रुपये से। बाकी अदर इसमें अलाउंसेस भी जुड़ते हैं। दोस्तों, हमने इसमें आगे लिखा है कि कार्य क्या होता है, एक कनिष्ठ सहायक और सहायक अध्यापक का क्या कार्य होता है। तो दोस्तों, कनिष्ठ सहायक का क्या काम रहता है, छावनी एरिया के सुपरवाइजर। दोस्तों, हम आपको बताएं कि आखिर छावनी एरिया क्या होता है। देखिए, सबसे पहले एक सभी के मन में सवाल रहता है कि छावनी एरिया है क्या, आखिर छावनी परिषद क्या चीज है ये। तो शॉर्ट में बिल्कुल मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, जो सेना जिस एरिया को ऑक्युपाई करके रखता है, अधिकृत, अब सेना की जहां छावनियां, बेस जहां सेना के होते हैं, जहां सेना रुकती है, सेना का गोला बारूद रखा जाता है, उस एरिया को छावनी बोला जाता है। और उस छावनी एरिया में जो काम एक जनरल एरिया जैसे होता है, हमारे आपके यहाँ नगर निगम, नगर पालिकाएं होती हैं, ऐसे ही छावनी एरिया का नगर निगम, ये छावनी परिषद होते हैं। तो दोस्तों, एक प्रकार से छावनी एरिया को ये लोग कवर करते हैं, नगर निगम की सीमा से अलग रहता है वो। नगर निगम, नगर पालिकाएं, नगर पंचायतों की सीमा से अलग रहते हैं, वो छावनी एरिया रहता है। तो छावनी एरिया का जो नगर निगम होता है उसको हम छावनी परिषद बोलते हैं। जैसे आपके नगर निगम और नगर आयुक्त होते हैं, अधिशासी अधिकारी होते हैं नगर पालिका में, ऐसे ही छावनी एरिया में एक मुख्य कार्यकारी अधिकारी होता है जो IDES सिविल सर्विस से चुन के आते हैं। IDES
इंडियन डिफेंस स्टेट सर्विसेज, इंडियन डिफेंस स्टेट सर्विसेज, भारतीय रक्षा संपदा सेवा। दोस्तों ये सिविल सेवक होते हैं, ये इसमें मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त होते हैं और इनके ऊपर जिम्मेदारी रहती है पूरे छावनी एरिया के, पूरे छावनी एरिया में जो काम जैसे नगर निगम का काम होता है, मतलब पेयजल आपूर्ति करना, सड़कों का निर्माण करना, टैक्स वसूली करना, वो सारा काम छावनी एरिया में रहता है। तो दोस्तों आपने देखा होगा नगर निगमों और नगर पालिकाओं में जैसे स्कूल होते हैं नगर पालिकाओं के, नगर निगमों के, वैसे ही छावनी एरिया में भी अपने छावनी के स्कूल होते हैं। उस छावनी के स्कूलों में ज़्यादातर हम लोगों के दिमाग में रहता है कि छावनी के स्कूलों में केवल सेना के लोग पढ़ते हैं, नहीं, छावनी एरिया में लोकल पब्लिक भी रहती है। उन पब्लिक की जो ज़रूरतें पूरा करता है वह करता है छावनी परिषद। उनको वाटर सप्लाई करना, उनको टैक्स उनसे वसूलना, उनकी प्रॉपर्टी की देखरेख करना, वो सारा काम रहता है छावनी परिषद का। तो दोस्तों छावनी में इनके स्कूल होते हैं, जैसे बालकों का स्कूल अलग और बालिकाओं का अलग होता है। तो जैसे कहीं कहीं दो दो स्कूल होते हैं, कहीं एक ही स्कूल होता है। तो उन स्कूलों में आपको रखा जाएगा एज अ टीचर, उन स्कूलों में आपको पढ़ाना होगा। तो ये काम तो रहा सहायक अध्यापक का। बाकी आप छावनी एरिया के अलावा आपकी पोस्टिंग किसी भी स्कूल में नहीं होगी। स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के जैसे केवी हुआ, किसी स्कूल में आपकी पोस्टिंग नहीं होगी। सिर्फ और सिर्फ छावनी के जो स्कूल होंगे, एक स्कूल या दो स्कूल, आपको सारी जिंदगी वहीं पर अध्यापन कार्य करना पड़ेगा। जो आपको वेतन मिलेगा वो 4200 ग्रेड पे के हिसाब से मिलेगा। अब दोस्तों हमने आपको बताया कि कनिष्ठ सहायक छावनी एरिया के सुपरवाइजर। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि कौन सी नौकरी सबसे अच्छी है, सहायक अध्यापक या कनिष्ठ सहायक। तो आपको बता दें, अगर वेतन के हिसाब से देखा जाए तो सबसे अच्छा वेतन जो है सहायक अध्यापक का है। 4200 ग्रेड पे की नौकरी है, 35,400 रुपये इसका बेसिक है। इसमें डीए जोड़ लीजिए, एचआरए वगैरह, तो ये लगभग 55 अराउंड के समथिंग सैलरी हो जाएगी। लेकिन जो हमारे कनिष्ठ सहायक की जो सैलरी है वो 21,700 बेसिक है, 2000 ग्रेड पे की सैलरी एक नौकरी है। इसमें वेतन जोड़ जाड़ के लगभग हमारा 33-34 हजार रुपये बनता है। तो दोस्तों वेतन के हिसाब से अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं सहायक अध्यापक कनिष्ठ सहायक पे भारी पड़ रहा है। लेकिन अगर कामों के हिसाब से देखा जाए दोस्तों तो दिस जॉब इज परफेक्ट। कनिष्ठ सहायक की नौकरी सहायक अध्यापक के मुकाबले कहीं गुना अच्छी नौकरी है। और नौकरी इसलिए अच्छी है क्योंकि आप यहाँ पर सिर्फ छावनी एरिया के स्कूलों में टीचिंग का काम करेंगे। बस आपको जो जहाँ तक सीमित रहेंगे आप स्कूलों तक, लेकिन आप यहाँ पर छावनी एरिया के मुख्यालय में बैठेंगे दोस्तों। मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो होते हैं उनसे आपका तालमेल रहेगा, उनके साथ मिलकर आपको काम करना पड़ेगा और आप पूरे एरिया के एक प्रकार से सुपरवाइजर होंगे। छावनी एरिया में कई सारे विभाग होते हैं, उन आपको कई सारे विभागों में कनिष्ठ सहायक के रूप में काम करने का मौका मिलेगा और आपकी पूरे छावनी एरिया में पकड़ रहेगी, जिससे ये कनिष्ठ सहायक की नौकरी ज़्यादा बेटर है। अब दोस्तों हम बात करते हैं, परीक्षा की बात हो गई, परीक्षा परिणाम की। दोस्तों परीक्षा परिणाम आपका बहुत जल्द आने वाला है, लगभग 10 से 15 दिन में आपको परीक्षा परिणाम देखने को मिल जाएगा। जैसा कि आपको बताया है 10 से 15 दिन के अंदर आपको इन दोनों भर्तियों का परीक्षा परिणाम देखने को मिल जाएगा, 10 से 15 दिन। अब दोस्तों हम बात करते हैं सामान्य कट ऑफ, जो बहुत जरूरी है। बहुत सारे बच्चे ये सवाल पूछ रहे हैं। देखिए दोस्तों, आप सबको ये लग रहा होगा कि मैं आपको ये सारी जानकारी दे रहा हूँ। दोस्तों मैं अपने बारे में भी आपको बताऊंगा, उसकी मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मैं इन सारी प्रक्रिया से गुजर चुका हूं और मैंने नौकरी ली भी है। अब उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों सामान्य कट ऑफ जैसा एग्जाम आया है उसके हिसाब से देखिए, एक पोस्ट इसमें है और लगभग 3 पोस्ट इसमें है। यहाँ पर तो कोई दोस्तों इसमें कुछ है नहीं है, सिर्फ एग्जाम के बेस पे होगा। तो लगभग
जैसा हमने आपको बताया था, अभी भी 85 प्लस जिसके बन रहे हैं वो यहाँ बाजी मान ले जाएगा सहायक अध्यापक में। 85 प्लस नंबर, मुझे लगता है जिस हिसाब से एग्जाम आया, अगर 85 या 85 प्लस जिसके नंबर हैं उसको यहाँ मौका मिल सकता है। अब दोस्तों बात करते हैं कनिष्ठ सहायक की। कनिष्ठ सहायक की दोस्तों जो कट ऑफ रहेगी वो 80 प्लस कट ऑफ रहने की पूरी उम्मीद है दोस्तों। 80 प्लस वालों को टाइपिंग का मौका मिलेगा। अब दोस्तों यहां पर मैंने लिखा है वेरी टफ टाइपिंग परीक्षा। दोस्तों मैंने टाइपिंग परीक्षा दी है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं ये वेरी टफ मैंने क्यों लिखा है। बात करते हैं तो 80 प्लस वाले मान के चलें टाइपिंग की तैयारी अच्छे से करते रहें। जिनके 70 प्लस भी आ रहे हैं, 70 प्लस, वो बच्चे उम्मीद ना छोड़ें, उनको भी मौका मिलेगा टाइपिंग का। तो 70 प्लस जितने भी बच्चे हैं वो अपनी टाइपिंग जबरदस्त तरीके से करें। अब देखिए टाइपिंग की बात करते हैं दोस्तों। टाइपिंग इसमें हिंदी या इंग्लिश की टाइपिंग मांगी है दोस्तों। हिंदी या इंग्लिश टाइपिंग, इन दोनों में से जो भी आप जिसमें परफेक्ट हो उसमें करें। और दोस्तों एक मैं आपको थोड़ी सी सलाह यहाँ पे देना चाहूँगा, कोशिश ये करें हिंदी की टाइपिंग से बचें। हाँ दोस्तों, हिंदी की टाइपिंग से थोड़ा सा बच के रहें। अगर किसी का इंग्लिश में 35 प्लस स्पीड आ रहा है, 35 प्लस स्पीड आ रहा है तो इस पे फोकस रखें, क्योंकि हिंदी की टाइपिंग जब हम एक कंपटीशन लेवल की टाइपिंग करते हैं, जब हम वहाँ बैठते हैं तो सबके हाथ कांपने लग जाते हैं। मैंने भी कई सारी टाइपिंग क्वालिफाई की हैं, कई सारी टाइपिंग मैंने दी हैं, मुझे सभी की टाइपिंग के बारे में जानकारी। डिफेंस वाले जो लोग होते हैं उनका टाइपिंग लेने का तरीका सबसे अलग होता है, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा। देखिए कम से कम घर से 40 प्लस आप तैयारी करके जाएं इंग्लिश टाइपिंग की। 40 प्लस आपकी घर से स्पीड आनी चाहिए, तब वहां पर आप 30 प्लस निकाल पाएंगे। दोस्तों ऐसा ही होता है, मेरी टाइपिंग की स्पीड 45 प्लस है, तब वहां पर 35 प्लस निकलती है, क्योंकि प्रेशर इतना होता है, एक नौकरी लेने का प्रेशर जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो कम से कम अपनी 40 प्लस टाइपिंग स्पीड रखें। कोशिश ये करें कि जिसकी अंग्रेजी की टाइपिंग अच्छी है वो हिंदी की तरफ अभी ध्यान ना दे, और जिसकी हिंदी में अच्छे से 35 प्लस स्पीड आ रही है वो इंग्लिश को ना छुए। ऐसा नहीं है कि हिंदी वाली टाइपिंग नहीं होगी, लेकिन अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों, टाइपिंग, मेरे पास कई फोन आए, कई लोगों ने मुझसे पूछा कि टाइपिंग में वर्ड हाईलाइट रहेगा या बैक स्पेस रहेगा, क्या रहेगा, कौन से सॉफ्टवेयर पे करवाएंगे। दोस्तों कोई वर्ड हाईलाइट नहीं रहेगा, नो वर्ड हाईलाइट, नो सॉफ्टवेयर। हाँ दोस्तों, नो वर्ड हाईलाइट, नो सॉफ्टवेयर, कोई वर्ड हाईलाइट नहीं, कोई सॉफ्टवेयर नहीं, सिंपल MS वर्ड। तो दोस्तों आपको बता दूं, सिंपल MS वर्ड में टाइपिंग होगी आपकी, और किसी सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग नहीं होती, किसी सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग नहीं होती। सिंपल, आप एक अंग्रेजी का न्यूज़पेपर उठाइए, इनका टाइपिंग लेने का तरीका, न्यूज़पेपर, ओनली न्यूज़पेपर, आपको एक न्यूज़पेपर की कटिंग पकड़ा दी जाएगी, उस कटिंग से आपको कहा जाएगा कि आप टाइप करिए। MS ऑफिस पे आपको एक फाइल दी जाएगी, उस फाइल को ओपन करके आपको अखबार की कटिंग सामने रख के फिर टाइप करना है। दोस्तों यकीन मानिए, जिसकी 50 प्लस स्पीड होती है उसकी स्पीड 30 प्लस रह जाती है बस। ये इनका टाइपिंग लेने का तरीका है। अधिकतर लोग टाइपिंग में फेल हो जाते हैं। तो जो बच्चे टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं, किसी सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग ना करें, सिर्फ अखबार ले लें, अखबार से टाइपिंग करें। दोस्तों अभी तक यही तरीका अपनाया जाता है। हो सकता है इस एग्जाम में ये किसी सॉफ्टवेयर का यूज करें, लेकिन अभी रिसेंटली जो वाराणसी कंटोनमेंट बोर्ड में अभी रिसेंटली टाइपिंग का एग्जाम में देके आया हूं।
और उसमें मुझ पे पेपर से टाइपिंग कराई गई थी, न्यूज़पेपर से दोस्तों, न्यूज़पेपर से टाइपिंग कराई गई थी। 30 वर्ड पर मिनट उसमें मांगे गए थे, मेरी स्पीड आई थी 32 वर्ड पर मिनट, और जबकि मेरी स्पीड थी 45 प्लस। तो दोस्तों जो बच्चे टाइपिंग कर रहे हैं कृपया करके अपने न्यूज़पेपर से और टाइपिंग शुरू कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, आपकी टाइपिंग आसानी से निकल जाएगी। टाइपिंग में और कुछ नहीं है दोस्तों, हिंदी वाले न्यूज़पेपर से करें, क्योंकि न्यूज़पेपर में बहुत छोटे छोटे अक्षर होते हैं। आप एक लाइन करोगे, दूसरी लाइन पे पहुंच जाओगे, आप तीसरी लाइन करने लग जाओगे। एक चीज़ और, उनको इससे कोई मतलब नहीं होता आपने क्या लिखा है, आपके जितने वर्ड लिखे हैं वो सारे करेक्ट होने चाहिए और अधिक से अधिक वर्ड होने चाहिए। 30 वर्ड पर मिनट उनको चाहिए बस, आपके गलत वर्ड हटाने के बाद में। तो दोस्तों टाइपिंग का मैंने आपको बता दिया, अच्छे से टाइपिंग में लग जाइए। अब देखिए मैंने यहाँ पे ये लिखा है, कुछ पॉइंट मैंने लिखे हैं। देखिए दोस्तों मैंने लिखा है सबसे अच्छी नौकरियों में से एक। दोस्तों कंटोनमेंट बोर्ड की नौकरी अपने आप में एक क्लास नौकरी है। जो लोग वहाँ नौकरी करते हैं उनसे पूछिए, बहुत अच्छा माहौल रहता है नौकरी करने का। ये मैंने लिखा है ईजी वर्किंग, बहुत ही ईजी वर्किंग रहती है। अगर आपको वहाँ नौकरी मिल जाए, अगर आप वहाँ नौकरी करें, एक अलग ही माहौल रहता है नौकरी करने का। कोई ज़्यादा प्रेशर नहीं रहता, बहुत ईजी वे में हम नौकरी करते हैं। और एक वहाँ थोड़ा रुतबा रहता है, एक रुतबा, क्योंकि आप सरकारी बाबू हैं, ओवरऑल इंचार्ज आप रहते हैं पूरे कंटोनमेंट बोर्ड में। ज़्यादा स्टाफ नहीं रहता, अधिकतर प्राइवेट स्टाफ रहता है। सरकारी बाबू बनने का सबसे सरल तरीका दोस्तों, आपने देखा होगा कि जो बाबुओं की वैकेंसी आती हैं, जूनियर असिस्टेंट हुआ यूपी में, एसएससी के थ्रू आती हैं, CHSL के थ्रू आती हैं, तो वहाँ कंपटीशन इतना हाई रहता है कि बहुत ही कम वहाँ चांस रहते हैं। लेकिन यहाँ थोड़ी सी पढ़ाई में आप सरकारी बाबू बन सकते हैं। अब बात करते हैं, ये मैंने आपको बता दिया नो वर्कलोड। एक सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं, स्थायी नौकरी, नो ट्रांसफ़र। दोस्तों सबसे अच्छी नौकरी है ये, क्योंकि इसमें कोई ट्रांसफ़र नहीं होता। कंटोनमेंट बोर्ड्स की जितनी नौकरियां होती हैं, अगर आपकी कंटोनमेंट बोर्ड झांसी में नौकरी लग गई तो आपका कभी जीवन में वहाँ से ट्रांसफ़र नहीं होगा, आपको पूरे जीवन वहीं नौकरी करनी पड़ेगी। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी भी रहती है कि हमें कोई ट्रांसफ़र का डर नहीं है, अपना घर बनाओ, आराम से रहो। लेकिन थोड़ा इसके नुकसान भी रहते हैं, वो जैसी अपनी अपनी सोच। तो दोस्तों मैंने आपको सारी चीज़ों के बारे में बता दिया है आज कि क्या रहा इसका परिणाम और कैसी इसकी टाइपिंग आने वाली है, नौकरी कैसी है। और दोस्तों आप हमें सपोर्ट करिए, हमारे साथ बने रहिए। मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग और वीडियो लेके आना चाहता हूं। मैं कई टॉपिकों पे वीडियो बनाऊंगा, जैसे रेलवे ग्रुप डी हुआ, इससे अगली जो मेरी वीडियो आएगी रेलवे ग्रुप डी, SSC MTS और इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप डी। इन तीनों में सबसे बेहतर नौकरी कौन सी है? तो दोस्तों इस वीडियो को देखना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही रोमांचक होने वाली है। ऐसी ऐसी चीज़ें आपको बताऊंगा जो आपने कभी सोची ना होंगी। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ बने रहिए। और मैं अपने ऊपर भी एक वीडियो लेके आऊँगा, आपको बताऊँगा अपनी सारी जर्नी के बारे में। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा ये हमारी वीडियो देख के, ये हमने जो आपको जानकारी दी है। जो भी आपके सवाल हो वो आप कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिए, कोशिश करेंगे सभी का जवाब देने की। तो दोस्तों विदा लेते हैं आपसे, बहुत बहुत धन्यवाद।